ये भाई क्या कर रहे हैं देखिए। नमस्ते भाई साहब। ओ माय गॉड, ये भी क्या कर रहे हैं देखिए अभी। आगे बने रहिए आप। गाड़ी पे क्यों लादे। ओ माय गॉड, ऐसा इंसान कहाँ मिलेंगे। बहुत सारे होते हैं आज की जानवर को कोई इज्जत नहीं मिलता, मगर आज इस इंसान ने इज्जत के साथ गले लगा करके इसको दाह संस्कार कर रहे हैं। ऐसा इंसान कहाँ मिलेगा भाई साहब। इस भाई को ज़्यादा ज़्यादा सपोर्ट करें आप लोग। दिल से धन्यवाद है और हमेशा रहेगा। जय हिंद।